हेलो वीवर्स, वेलकम बैक टू अवर चैनल डेली हेल्थ टिप्स। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारी सभी लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट्स मिल सके। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ खांसी का इलाज के लिए 9 आसान घरेलू नुस्खे। जी हाँ फ्रेंड्स, खांसी गले यानी कि थ्रोट का ही एक रोग है जो कि छाती में जमा कफ, फेफड़े, सांस की नली और गले में इन्फेक्शन के कारण होती हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, वैसे दोस्तों, छाती और सांस से संबंधित कोई भी रोग हो तो ऐसे में खांसी की शिकायत होना बहुत ही कॉमन होता है। आमतौर पर खांसी 2 तरीके से होती है। जी हाँ फ्रेंड्स, पहली तो बलगम वाली खांसी जिसे हम कफ वाली खांसी भी कहते हैं और दूसरी सूखी वाली खांसी। जी हाँ, खांसी एक वायरल इन्फेक्शन, जुकाम, फ्लू, धूम्रपान करना और साथ ही साथ हेल्थ प्रॉब्लम जैसे कि आस्थमा, टीबी और फेफड़ों के कैंसर के कारण भी हो सकता है। जी हाँ फ्रेंड, इसीलिए आप बहुत ज़्यादा कॉफ सिरप का प्रयोग करने की बजाय कुछ घरेलू उपचारों को अपनाकर भी खांसी को कम कर सकते हैं। तो चलिए आज हम आपको बताएंगे खांसी को कम करने के लिए 9 सबसे बेस्ट घरेलू उपचार जिनकी मदद से आपकी खांसी छूमंतर हो जाएगी। फ्रेंड्स, खांसी को कम करने के सबसे पहले उपाय में आप लगभग 4 से 5 काली मिर्च, 1 चम्मच अदरक का गूदा यानी कि अदरक का पेस्ट, 4 से 5 तुलसी के पत्ते और 2 लौंग को 1 कप पानी में उबालकर काढ़ा बनाकर चीनी या फिर मिश्री मिलाकर सेवन करें। इस तरह का काढ़ा बनाकर सुबह शाम सेवन करने से खांसी कम हो जाती है। दोस्तों, गाजर के रस में मिश्री मिलाकर आंच पर गाढ़ा होने तक पकाएं और इसमें पिसी हुई काली मिर्च का चूर्ण यानी कि काली मिर्च पाउडर मिलाकर इसका सेवन करें। इससे गले में जमा हुआ कफ निकल जाता है और आपको खांसी में बहुत आराम मिलता है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट उपाय में आप दूध में काली मिर्च के पाउडर को डालकर अब इस दूध को उबालकर गुनगुना करके पिएंगे तो इससे आपको बहुत फ़ायदा होता है। या फिर फ्रेंड्स, आप पिसी हुई काली मिर्च को देसी घी में मिलाकर खाएंगे तो इससे भी आपकी खांसी कम हो जाती है। इसके अलावा फ्रेंड्स, आप कफ वाली खांसी है तो ऐसे में आप सोन, पीपल और साथ ही साथ काली मिर्च इन तीनों को 1-1 ग्राम लेकर पाउडर करके शहद के साथ लेकर चाटेंगे तो फ्रेंड्स, इससे किसी भी तरह का बलगम, कफ, खांसी हो बहुत ही जल्द ठीक हो जाती हैं। दोस्तों, नेक्स्ट उपाय है शहद, काली मिर्च और मुनक्का। जी हाँ, शहद और काली मिर्च को मुनक्के में डालकर खाने से भी खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। दोस्तों, हल्दी के 2 ग्राम चूर्ण में थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाकर खाने से और ऊपर से थोड़ा सा पानी पीने से खांसी की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। साथ ही फ्रेंड्स, आप गले में कफ हो तो ऐसे में आप गुनगुना पानी पिएं, इससे बलगम साफ हो जाती हैं और गले की सूजन में भी आपको काफ़ी आराम मिलता है। दोस्तों, नेक्स्ट उपाय में आप बादाम का यूज़ करें। जी हाँ, इसके लिए आप 5 से 6 बादाम 8 से 10 घंटे के लिए पानी में भिगो दीजिए। भीगे हुए बादामों को बाहर निकालकर एक चिकना पेस्ट तैयार कर लीजिए और 1 चम्मच मक्खन यानी कि इसमें बटर मिला लीजिए और इसे दिन में 3 से 4 बार खाएँ। जब तक कि आपकी खांसी चले ना जाए आप तब तक खाइए। जी हाँ फ्रेंड्स, बादाम में न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि खांसी के उपचार में बहुत ही बेनिफिशियल होता है, इसीलिए आप इस उपाय को ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। फ्रेंड्स, नेक्स्ट उपाय में आप लहसुन यानी कि गार्लिक का सेवन करें। जी हाँ, इसके लिए आप पानी के कप में 2 से 3 लहसुन की कलियों को उबाल लीजिए और 1 चम्मच अजवाइन मिलाएं। अब इसे गुनगुना होने के लिए छोड़ दीजिए और फिर इसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर पी जाएँ। ये उपाय खांसी को कम करने का सबसे अच्छा तरीका है, इसलिए आप इसे भी ट्राई कीजिए। फ्रेंड्स, सबसे लास्ट वाला उपाय है होममेड सिरप। जी हाँ, खांसी से राहत पाने के लिए आप अपने घर पर खुद बनाइए एक हेल्दी सा सिरप। जी हाँ, इस सिरप को बनाने के लिए आप 1/4 चम्मच लाल मिर्च, 1/4 चम्मच अदरक, 1 बड़ा चम्मच शहद, साथ ही 1 बड़ा चम्मच सेब का सिरका और 2 बड़े चम्मच पानी मिलाकर मिश्रण तैयार करें। अब इस सिरप को दिन में 2 से 3 बार पीते रहें, इससे खांसी कम करने में बहुत फ़ायदा मिलता है, इसीलिए आप इसे ज़रूर बनाएं और पिएं। सो फ्रेंड, देखा आपने ये 9 आसान से अनोखे नुस्खे कितने अच्छे हैं, इसीलिए आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आपकी खांसी हमेशा के लिए कम हो जाएगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो आप लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। फ्रेंड्स, मैं आपको मिलूंगी अपने नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप अपना खूब ध्यान रखिए और हंसते मुस्कुराते रहें। बाय।